कहते हैं जब अल्लाह को आपको मजबूत करना होता है ना, या अल्लाह को आपको किसी मकाम पर पहुंचाना होता है, तो अल्लाह क्या करता है? अल्लाह पहले आपका दिल तोड़ता है। जहां जहां जिन जिन चीजों से आपने दिल लगाया है ना, जिन जिन लोगों से आपने दिल लगाया है ना, वो दिल तोड़ता है। वजह कुछ भी बनेगी आपका दिल टूटने की। कुछ ऐसे लोग होंगे जो आपके सामने बहुत अच्छे हैं, लेकिन उनके दिल में मेल है आपके लिए, दिल में कीना है, तो अल्लाह उनके चेहरे सामने लाता है। खुदा की कसम, अल्लाह ये इसलिए करता है क्योंकि अल्लाह ने आपका मकाम कहीं और रखा होता है।